नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल कुमार रिपेयरिंग हाउस में सभी दर्शकों का स्वागत है। दोस्तों आज हमारे पास एक आहूजा का एम्पलीफायर आई है रिपेयर के लिए और इसका जो मॉडल है दोस्तों देख सकते हैं UBA 500 वाट की ये एम्पलीफायर है। दोस्तों इसमें फॉल्ट क्या है, चलिए हम इसकी टेस्टिंग करके आप सबको हम दिखाते हैं। तो जैसे कि एम्पलीफायर मशीन को हम पहले से ही खोल के रखे हैं और इसमें बहुत सारे डस्ट और धूल मिट्टी जमा हुआ था, जिसकी वजह से इसको हम क्लीन करने के लिए हम पहले ही खोल के रख चुके हैं। और चलिए इसमें क्या फॉल्ट है दोस्तों वो हम चेक करते हैं और आप सबको हम दिखाते हैं दोस्तों ये जो फॉल्ट आई है इस मशीन पर और कहाँ से सॉल्व करनी है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे दोस्तों, इसमें हम सीरीज के ज़रिए हम चेक नहीं करने वाले, इसे हम डायरेक्टली चेक करेंगे। और एम्पलीफायर मशीन पर जैसे कि पावर आ चुका है देख सकते हैं और यहाँ हमारी आवाज़ जो साउंड है दोस्तों ये बहुत लो वॉल्यूम देती है और इसमें साउंड जो है दोस्तों क्लीन आवाज़ नहीं आती है। ये इस एम्पलीफायर पर फॉल्ट है। तो इस तरह की फॉल्ट जब भी हमारे एम्पलीफायर UBA 500 वाट रहे या तो 800 वाट में आती है दोस्तों, तो अधिकतर हमारी जो ये सेक्शन है दोस्तों, ये वॉल्यूम सेक्शन की ये बोर्ड इसी PCB के अंदर ही कोई फॉल्ट होती है, तभी हमारी ये आवाज़ फटने की या तो लो वॉल्यूम की फॉल्ट होती है। और अगर ये मॉसफेट वाली जो ये बोर्ड देख रहे हैं PCB बोर्ड, इससे अगर कोई भी शॉर्टिंग या ट्रांजिस्टर खराबी होती है तो उस रीजन में हमारी जो पावर LED लाइट है दोस्तों ये नहीं जलती है, ये हमारी शॉर्टिंग हो जाती है या तो दोस्तों यहाँ ओवरलोड या टीम या तो फॉल्ट की लाइट जलने लगती है। लेकिन यहाँ से हमारी अधिकतर फॉल्ट नहीं हुई है। जो भी फॉल्ट हुई है दोस्तों ये छोटे से जो ड्राइवर बोर्ड लगा हुआ है अंदर की ओर, इस बोर्ड से ही हमारी मिसिंग हुआ है कुछ पार्ट्स, जिसकी वजह से हमारी साउंड क्वालिटी जो है दोस्तों ये फट रही है और इसमें वॉल्यूम भी कम आ रही है। तो चलिए हम इसे देखते हैं और चेक करते हैं दोस्तों आखिर में फॉल्ट है क्या की, जिसमें से यहाँ LR पिन जो है दोस्तों यहाँ दिखाती ये जो लीड है हमारी साउंड आती है और यहाँ हमारी यहाँ जैसे ही हम टच करते हैं देखते हैं, यहाँ जैसे टच करते हैं और यहाँ देख सकते हैं लाइट हमारी लाइट लेवल जो है दोस्तों ये बढ़ जाती है। यानी कि यहाँ से हमें जो है दोस्तों यहाँ से एक कंडेंसर लगा हुआ है जो कि इस जगह नहीं दिखाई दे रहा है, इसके अंदर में 2.5 UFD का यहाँ कंडेंसर एक लगा हुआ है और कंडेंसर के ज़रिए हमारी वॉल्यूम जो है दोस्तों मेन वॉल्यूम हमारी इस मास्टर वॉल्यूम पर आउट होती है, तब जाके हमारी LR लीड बनती है। लेकिन यहाँ देख सकते हैं यहाँ वॉल्यूम अभी नहीं आ रही है और यहाँ एक हम जो है दोस्तों छोटा सा कंडेंसर खोल के रखे हैं और इस कंडेंसर को हम जैसे ही इसमें हम लगाएंगे दोस्तों इसकी साउंड हम आप सबको चेक करके दिखाएंगे। तो यहाँ देख सकते हैं 2.5 UFD का है ये कंडेंसर और इसमें हम चलिए सेट करके आप सबको हम दिखाते हैं इसकी जो वॉल्यूम है दोस्तों ये कितना तेज़ी से बढ़ जाएगी। तो चलिए हम सोल्डिंग करते हैं सबसे पहले। तो कंडेंसर को हम जो है दोस्तों यहाँ हम लगा चुके हैं और आप सबको अच्छी तरह से दिख रहा होगा कैमरा पर और यहाँ हम इसे जो है दोस्तों टच कर दिए हैं। अब चलिए हम एम्पलीफायर मशीन पर हम दोबारा से फिर से हम ऑन करके आप सबको दिखाते हैं। तब तक ये मास्टर वॉल्यूम हम थोड़ा कम कर लेते हैं और यहाँ देख सकते हैं एम्पलीफायर मशीन पर हमारी पावर आ चुकी है और हम थोड़ी सी बढ़ाएंगे इतना सा। अब देख सकते हैं एक लाइट जल रही है और यहाँ देख सकते हैं ये अभी 2 लेवल में है, तो जबकि हमें इतना दूर तक आ रहा है 15 बढ़ा देंगे तो यहाँ देख सकते हैं रेड लाइट तक हमारी बढ़ रही है। यानी कि ये जो प्रॉब्लम थी दोस्तों इस एम्पलीफायर मशीन पर एक कंडेंसर ख़राब हुआ था, जिसकी वजह से हमारी जो ऑडियो की लेवल है वो कम हो गया था और इसमें बहुत कम वॉल्यूम आ रही थी और आवाज़ भी क्लीन नहीं दे रही थी। तो ये छोटा सा इन्फॉर्मेशन था। अगर इस तरह की फॉल्ट अब आपकी मशीन पर आती है तो दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से आप अपने मशीन को रेडी कर सकते हैं। तो दोस्तों आप सभी से छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और तो मिलते हैं ऐसे ही नई वीडियो लेकर के। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। थैंक यू फॉर वॉचिंग वीडियो।